तो भाई आज हम उसका भूत भगा के रहेंगे भाई। बहुत ही खतरनाक आया है, पूछेंगे कहाँ से आया, क्यों आया। भाई चलिए हम चलते हैं हवन के। आपका समीर रेस्क्यू टीम फिर से एक बार तैयार है भाई उस चीज़ का पर्दाफाश करने के लिए। आज हम मंत्र करेंगे, आज जंगल करेंगे। हमारे साथ अरमान भाई हैं, कैमरामैन संदीप भाई, सत्यम भाई एक और आ चुके हैं हमारे साथ ज्वाइन होंगे। वो हमारी हेल्प करना चाहते हैं। आज भाई हेल्प करने गए, उसके बाद भाई आपको थोड़ा सा व्यू दिखाएंगे यहाँ का। हम व्यू देख लीजिए भाई, व्यू देख लीजिए, उसके बाद हमारा मंत्र शुरू करेंगे भाई। आइए हम आप वो यहाँ पे चलते हैं। सो गाइस, जैसे कि मैं बता रहा था आपको, हमारे साथ एक सत्यम भाई हैं, सत्यम भाई हैं। वो हमको हमारा साथ दे रहे हैं भाई। उन्होंने कोई जगह पे कोई चीज़ देखा था भाई। भाई पीछे से देखिए कुछ एक्टिविटी हो रही है भाई, पीछे से एक्टिविटी हो रही है भाई। अब हम आपको मिलते हैं शाम को हवन करते समय। तू कहाँ से आया रे? अरमान, उसको लेकर आओ। बाबा जी, हाँ इसको भूत धर लिया। इसको इधर बैठाओ, इसको इधर बैठाओ, इसको इधर सही बैठ। अरमान इधर बैठो। अरमान वो हमन लेकर इसको स्वाहा करो, इसमें लगातार करते रहना। स्वाहा स्वाहा स्वाहा। तू खत्म हो जाएगा। बाबा जी माफ करिए, मुझे नहीं मत करिए। जाएगा इसके शरीर से। नहीं, मैं अपना काम पूरा करके जाऊंगा। अरमान जी, इसको पीछे से पकड़ो। सही बात। अरमान किसके पकड़, अरमान किसके पकड़, हाथ पकड़। ओम मंगलम भगवान विष्णु स्वाहा। ओम मंगलम नहीं बाबा, माफ करिए। नेबू काट दूंगा, नेबू काट दूंगा, बाबा, नेबू काट दूंगा। नहीं, सही से बैठ, सही से बैठ। नेबू काट दूंगा, तुरंत काटूंगा। भागेगा जैसे। तू कहाँ से आया है? मैं इसी जंगल से आया क्यों हूँ। आया है? बहुत अच्छा लगता है ये, क्यों आया इसके शरीर में? ये बहुत अच्छा लगता था। क्या तेरे साथ गलती किया है जो इसके शरीर में तू आया? बाबा जी बहुत परेशान किया है ये अरमान लड़का। तुम इधर बैठो, मैं पकड़ा हूं इसको। अरमान इधर बैठो, नींबू पकड़ो, थोड़ा मंत्र पढ़ो। तू क्यों आया इधर, क्यों आया है? गलती क्या है? मैं रोज ही 12 बजे पे जागता हूँ, कोई मुझे मिलता नहीं है। आज ये मिल गया इधर, तो मैं इसको रख लिया। तू क्या कर रहा था? ये गलती क्या कर रहा था? जंगल में एक ही बार आया है, तुम चली जाएगा कि नहीं शरीर से, ये बता। सब मुझसे डरते थे, कोई इधर नहीं आता था। मैं भी परेशान हो गया था, इसलिए मैं जाना चाहा। तो इस शरीर से कन ये बहुत पावरफुल है, ये ऐसे नहीं जाएगा। तुम भी अपना मंत्र स्टेबल याद करो, तुरंत इनको भगाने की कोशिश करो, अकेले नहीं जाएगा। याद करो। मंत्र बंद कर। मंत्र बंद कर। अरमान ये चला गया है, ये चला गया है। अब अपनी स्थिति याद करके थोड़ा मंत्र पढ़ लो। अरमान हमारी विजय हुई है, हमारी विजय हुई है। अब इस लड़के को किनारे लेके चलो। मंत्र औजार लेकर आओ, इसको उठाओ, होश में लेकर आओ। अरमान छक्कन इसको होश में लेकर आओ, इसको होश में लेकर आओ, होश में लेकर आओ। खड़ा करो, बैठाओ, सही से बैठाओ, इसको सही से बैठाओ। बोल बोल कुछ होश में है, होश में है। अरे बाबा, मैं यहाँ पर कैसे आया? आ गया होश तुमको? हाँ बाबा, मैं यहाँ पर कैसे आया? दिमाग सही है? हाँ बाबा, मैं यहाँ पर कैसे आया? इसको जानते हैं कौन है? समीर बाबा। अरमान बाबा, मैं यहाँ पर कैसे आया? तुमको भूत धर लिया था, अब इस जगह पे आना मत दोबारा। तुम सही हो? सही हो ना? होश है? चल ठीक है, तुम्हारे पापा बहुत परेशान थे, तुम ठीक हो गया ना? सही है, चल बंद कर। तू इधर आम खाने आया था, तू इधर आम खाने आया रहती है इधर। तू मत आना, बहुत मुश्किल से छुड़ाया हूँ। वो कभी भी तेरे साथ आ सकती है। आज हम लोग जाएंगे रात में, एक बहुत ज्यादा हवन करेंगे। रात में हवन करना है, तुझको आना पड़ेगा उधर। तू आएगा ना? ठीक बाबा, आऊंगा। आएगा? तुझको वहाँ पे मैं एक ताबीज बना के दूंगा। वो तुम्हारे पीछे नहीं आएगी, लेकिन इस लोकेशन को तुमको छोड़ के जाना पड़ेगा। ठीक बाबा, ठीक है ना? ठीक है, समय सही हो। अरमान इसको उठा के ले चलो घर के पास। सो गाइस, छक्कन जी जो हमारे साथ अरमान थे, वो उनको लेके गए उनके घर पे छोड़ने, लेकिन वो अभी पूरी तरीके से ठीक भाई, वो अभी पूरी तरीके से ठीक नहीं हुआ है। छक्कन जी उसको मतलब अरमान जी उसको घर पे छोड़ने गए हैं।
और भाई रात में एक महान हवन होगा, महान हवन, उसको भाई पूरी तरीके से ठीक करना हमारी जिम्मेदारी है। तभी भाई हम लोग रिस्क लेंगे, बहुत ज़्यादा ही रिस्क लेंगे। ओके भाई, टाटा, रात को मिलते हैं हवन के पास। फाइनली हम लोग मंत्र की तैयारी कर चुके हैं। आज मैं मंत्र नहीं, अरमान भाई को स्टेबल आ गया है। अरमान भाई स्टेबल करके सब कुछ आज फाइनल कर देंगे। भाई तो ज़्यादा समय नहीं है हमारे पास, हम लोग दूसरी जगह पे आए हैं। यहाँ पर बहुत खतरा है भाई, यहाँ पर हम लोग नहीं सकते हैं। 5 मिनट सिर्फ यहाँ पर रुकेंगे। भाई स्टेबल अपना चालू करिए। सो गाइस छक्कन जी स्टेबल में आ गए हैं। छक्कन जी स्टेबल में आ गए, अपना काम कर रहे हैं। हम लोग को चुपचाप सुनना है। महाराज जी एक मंत्र आप भी पढ़ दीजिए। सो गाइस अरमान भाई को स्टेबल जितना याद था उसने कर दिया, हम थोड़ा सा कर देंगे। सो गाइस हमने अपना काम कर दिया, अब मंत्र जी गो। सो गाइस बहुत ज़्यादा रिक्स है, बहुत ज़्यादा रिक्स है, कसम से हम यहाँ पर रुक नहीं सकते, ज़्यादा देर तक नहीं रुकेंगे भाई। स्टेबल अपने छक्कन जी को याद बहुत ही खतरनाक स्टेबल याद आ गया है। स्टेबल आ गया छक्कन जी को, अब कोई रोक नहीं सकता। आप सबको ठीक करके रहेंगे। आइए 5 मिनट बाद आइए। जी छक्कन जी आप लोग परेशान नहीं करेगा ना इस पूजा? नहीं अब चला जाएगा हमेशा के लिए यहाँ से गाड़ी। सब काम हो गया ना? सब हो गया। आज इसको मंत्र पढ़ लीजिए। कर लीजिए, ताबीज होगी तैयार। हाँ ताबीज बना रहे हैं, इसको परेशान नहीं करेगा, इसको लगाएंगे। लीजिए ताबीज तैयार हो गया, उसको पहना देना। छक्कन जी अपना काम ताबीज को उसको पहनाना पड़ेगा। तो सागाइज आज इसको काट दे रहे हैं, हमेशा के लिए अब नहीं आएगा। मतलब अपना भाई देखिए यहाँ पर ज़्यादा रिक्स हो चुका है, हम यहाँ से खाली करते हैं। उसके बाद अब आपको मिलेंगे न्यू